Okay. Hello, everyone. So, very good afternoon to all of you. And welcome back to my channel, Anish Search Technology. In this lecture, we are going to discuss the Switch case once again, but with the different combinations that menu-driven and the slab-based question in the Switch case. After the Switch case, I will start the while loop, then after that, the for loop, and then after that, the nested loop. These are the planning for the next couple of days. So hope you all understand the concept of switch case. So my first question is that for a revision, just for a small recap, how many data types can be supported by switch case? Any idea? How many data types can be supported by the switch case? Any idea? Okay, 4. Very good. The students are replying INT, char, byte, short. Any other data type is not supported with the switch case. All right. Now my second point is that what is the significance of break statement? Break statement ka kya significance hai? Any idea? Because these are the very important questions related to the switch case. Any idea? What are the significance of the break statement? It prevents the fall through. Very good, very good. Excellent, Arnav. It prevents the fall through. Okay. आपको मालूम है कि जब break statement नहीं होता है तो control सारे cases में fall करने लगता है, including the default section. So basically, the break statement prevents the fall through. Fall through को बचाता है, fall through नहीं होने देता. All right. What is the use of default section in the switch body? My next question. Default section. What is the significance of the default section? Kya hai? Kya significance hai? Do you have any idea? Basically, the cases execute according to the value input by the user. If any value is coming which is not matching with the cases, suppose any value is input by the user which is not matching with the case, in that situation, in that circumstances, the default section will execute. But default section is optional section. आप इसे दे भी सकते हैं और नहीं भी दे सकते. If it is there, then definitely or surely it will be execute. But if it is not there, then it will not execute. Okay? So this is called a mandatory. This is not a mandatory actually. Okay? This is basically the optional part. Now what are the switch case, default, and break? These are the 4 things basically we use in the switch case. And all these 4 are the keywords. As you know that, we have already discussed. Sirf aapke concept ko strong karne ke liye, ye revision classes aur ye recaps hote hain. So switch, case, default, and break. These are the keywords. Now I am going to discuss a very important point. Very important point. Yeah. Very important point. Just 1 minute, please. Okay, just a moment. So the next important point is that, 1 second, please. What
is the difference between if and switch. The if conditions we have already seen, logical operators we have already seen in the previous lecture. If anyone is watching the first time this video, it's my personal suggestion to watch the previous videos that are interconnected to this topic. So you will be the better idea about the difference between the practical difference between the if and switch. So what is the difference between if and switch? If ki apni alag importance hai, switch ki apni alag importance hai. In which situations you will use or you will prefer the if, and in which situation you will prefer the switch case. It's all about your decision. Okay, you have to take the decision as a programmer. So just one second, please. I will show you some differences. Switch can only test for equality. If can evaluate a relational or logical operator. The first very important point. If sirf equality situation mein use ho, switch sirf equality situation mein use hota hai. Matlab agar kahin pe humko greater than equal to, less than equal to, ye situations hume use karni hai, to wahan par switch jo hai, wo appropriate nahi hai. Relational operators and logical operators can be used with the if. Means and operator, or operator, greater than, less than. ये सारे ऑपरेटर्स आप इफ के साथ यूज कर सकते हैं, बट दे कैन नॉट बी यूज्ड विद द स्विच. फर्स्ट पॉइंट इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू. ओके, नाउ द स्विच स्टेटमेंट कैन चेक द वैल्यू ऑफ अ सिंगल वेरिएबल. मींस इनसाइड द स्विच यू कैन पास अ सिंगल वेरिएबल, यू कैन नॉट पास द मल्टीपल वेरिएबल्स इन अ स्विच बॉडी. ओके, व्हाट आई एम ट्राइंग टू से, सपोज switch a comma b is not allowed, switch n switch a is allowed. A single variable is allowed in the switch body. Okay, I think someone is asking the question. Sorry sir, I okay, no problem. Theek hai. Just one second, I want to discuss after stopping. See, तो मैंने आपको कुछ motivational बातें बताई, ठीक है. अब मैं बता रहा था कि switch के अंदर single variable can pass, but if के साथ आप multiple variables को भी आप handle कर सकते हैं, no problem. Like a, b, c, d. हमने देखा था अभी कुछ दिन पहले, we have seen one program that input three sides and we have to check whether the triangle can form or not. In that situation, we were handling the a, b, c. All together, A is greater than B, okay, like that. Suppose you want to find out the greater number among the three, then again the multiple variables will be used in that situation. So if can easily handle with the multiple variables, but the switch can only handle with a single variable. Hope you understand this point. Switch cannot handle the ranges. What are the ranges? आपने देखा होगा कि हम लोगों ने slab based question में ranges handle की थी. अगर greater than equal to 1 है and less than equal to 100. या ग्रेटर देन इक्वल टू 1 एंड लेस देन इक्वल टू 5, इस टाइप की जो सिचुएशंस होती हैं उनको हम लोग रेंजेस कहते हैं. जस्ट आई एम कमिंग टू थ्योरेटिकल सेक्शन वंस अगेन. सी, इफ एन इज ग्रेटर देन इक्वल टू 1 एंड एन इज ग्रेटर देन इक्वल टू 50, दिस इज कॉल्ड रेंज. ओके, एंड द रेंज कैन बी गिवन with if but not with switch. Switch does not support the ranges. What is the reason behind? Because the logical operators are not applied and all the ranges are only applicable with the and or operator. Hope you understand. Switch cannot handle the floating point test. If can handle the floating point test. What are the floating point test? Actually, we have discussed this point, but once again, I want to discuss. Any switch body, switch ke saath, agar hum n ko use karein, suppose we are using the n,
So n cannot be taken as fractional. All right. जब मैंने I have started the lecture, my first question was, how many data type we can use? Now you can see there is no float and double data type. Because the switch cannot use the floating point test. Meaning the floating point values cannot be supported with the switch. So that's why the float and double is not allowed with the switch body. Okay, one second, please. These are very important differences. I am telling. Okay. Now, once again, coming back. Okay. I think all the four important differences I have already discussed. These are sufficient because in the board examination, only 2 marks question will be asked and the 4 differences are more than enough. Now, I want to ask, do you have any doubt in any 4 differences? Because online means any class means two-way communication. Please ask if you have any doubt. If you feel any hesitation to put up the questions, you can ask your question by typing. But the Java programmers are the very intelligent programmer, so they don't have any kind of hesitation. Okay. Everybody's clear, huh? Someone is giving. Okay, very good, very good. Okay, excellent. Excellent. Raghav, do you have any problem up to this? Okay, great. Now, what is the question of today? It's my commitment to all of you that I will teach the complete Java, complete core Java. I will not leave any single point. But I need a small cooperation from your side in the form of homework and watching the videos and make yourself strong. Now, this is basically the question I'm going to discuss because today's my topic is that menu driven with the slab based. अब अगर menu driven slab based आ रहा है और अभी मैंने आपसे बताया कि slab based is only applicable with the if. So now in this question we will see. Just 1 minute, please. 1 second, please. Okay. So we will see. Just 1 second, please. Okay. We will see how if and switch works together. Kaise if or switch ek saath kaam karte hain. Okay, this is actually the topic of today. And that combination we will see in this question. All right. So, question ko solve karne se pehle, question ko proper padhna zaruri hota hai. Okay. So an electronic shop has announced the following seasonal discount on the purchase of certain items. ये आपकी purchasing है और इस पर आपको ये discount मिल रहे हैं. दो items deal कर रहा है electronic shop, laptop and desktop. तो laptop पर ये percentage है और desktop पर ये percentage है. तो अलग अलग purchasing पर अलग अलग amounts पर अलग अलग discounts है. तो write a program based on the above criteria to input the name. क्या क्या चीजें हमें input करनी है इस पर हमारा focus होना चाहिए. Okay. इसमें आपको 3 चीजों का combination मिलेगा. Okay. Character based input भी हम देखेंगे. It's a very very important question. Input name, address, amount of purchase and type of purchase like L for laptop and D for desktop by the customer. Okay. Compute and print. The net amount to be paid by the customer. Net amount हमको paid करना है. Discount का formula है discount rate divided by 100 into amount of purchase.
and the net amount is equal to amount of purchase minus discount. After completing the session, I will share this sheet to all of you. लेकिन अभी हम साथ में कर रहे हैं प्रोग्रामिंग, तो ये क्वेश्चन हमारे साथ रहेगा. ओके, इतना बड़ा क्वेश्चन उधर पेस्ट नहीं हो पाएगा, तो आई विल स्विच द स्क्रीन. तो ये हम लोग करने जा रहे हैं बेसिकली. ओके, तो सबसे पहले हमें क्या क्या चीजें इनपुट लेनी है, हमारा फोकस इनपुट पे होता है. तो नेम, एड्रेस, अमाउंट ऑफ परचेज, एक लाइट सा मेन्यू बना लेते हैं ताकि यूजर को पता चल जाए कि उसको चॉइसेस किस टाइप से देनी है. एल फॉर लैपटॉप एंड डी फॉर डेस्कटॉप. वन सेकेंड प्लीज, जस्ट आई एम स्टार्टिंग माई जावा प्रोग्रामिंग एनवायरमेंट ब्लूजे. इट्स अ वेरी गुड सॉफ्टवेयर. ओके, एंड दिस इज द स्लैब डेमो. नो, आई थिंक वी हैव क्रिएटेड द स्विच डेमो. एंड स्विच डेमो और ये सारी चीजें हम लोग रिमूव कर लेते हैं. एंड आई एम जस्ट रिमूविंग ऑल दिस थिंग्स बिकॉज आई वॉन्ट टू स्टार्ट द प्रोग्रामिंग फ्रॉम द स्क्रैच लेवल. ओके, सी, तो सबसे पहले बिफोर स्टार्टिंग एवरीथिंग, जस्ट टू ब्रैकेट्स आई एम जस्ट वॉन्ट टू क्लोज. दिस इज द मेन ब्रैकेट एंड दिस इज द क्लास ब्रैकेट. नाउ मेन्यू क्रिएशन, एल फॉर लैपटॉप. अगर यूजर लैपटॉप चूज करता है तो उसे एल देना होगा. एक बार हम क्वेश्चन में देख लें कि हमारा क्राइटेरिया पहले एल के लिए है या पहले डी के लिए. पहले एक्चुअली लैपटॉप है, फिर डेस्कटॉप. तो हमने पहले, आई वॉन्ट टू क्लोज दिस फाइल. थ्योरी एंड प्रैक्टिकल, तीन चीजों पर हमारा पेपर डिसाइड होता है, थ्योरी, प्रोग्राम्स एंड आउटपुट. इसके अलावा चौथी चीज अभी तक नहीं पूछी गई, डेस्कटॉप. ओके, नाउ क्या क्या चीजें हमें इनपुट करनी है, ये हमने एक मेन्यू दे दिया. अब हमें नेम इनपुट करना है. वन मिनट प्लीज. ओके, नेम, एड्रेस, अमाउंट ऑफ परचेज एंड टाइप ऑफ परचेज. नेम, एड्रेस एंड अमाउंट ऑफ परचेज आप भी थोड़ा याद रखिएगा. इंटर कस्टमर नेम एंड एन ए एम ले लेते हैं नेम के लिए, और ओ बी डॉट नेक्स्ट लाइन. दिस फंक्शन इज यूज टू टेक द इनपुट एज अ नेम, एज अ स्ट्रिंग एक्चुअली. इंटर एड्रेस, ए डी डी ले लेते हैं एड्रेस के लिए, एंड ओ बी डॉट नेक्स्ट लाइन. ओके, माय पर्सनल सजेशन, अगर कोई प्रॉब्लम हो कहीं पर तो वहीं पर हमें पॉइंट आउट कीजिए. ये प्रोग्राम आपके लिए बन रहे हैं सिर्फ, तो आपके डाउट्स क्लियर होने चाहिए. अमाउंट ऑफ परचेज, अमाउंट ऑफ परचेज विल बी इन इंटीजर. अभी हमने कोई वेरिएबल डिफाइन नहीं करा है, हम सब डिफाइन करेंगे एक साथ. इंटर अमाउंट एंड ए एम टी इज इक्वल टू ओ बी डॉट नेक्स्ट एन टी. क्लियर, एंड आफ्टर दैट टाइप ऑफ परचेज भी है. टाइप ऑफ परचेज, तो टाइप ऑफ परचेज वैसे तो मेन्यू ऊपर आ रहा है, एल फॉर लैपटॉप एंड डी फॉर डेस्कटॉप. मैं इसको एक दूसरे तरीके से भी बताऊंगा. इंटर टाइप ऑफ परचेज, और टाइप ऑफ परचेज हम टी में ले लेते हैं, और ये कैरेक्टर होगा. तो कैरेक्टर इनपुट के लिए हम यूज करते हैं ओबी डॉट नेक्स्ट कैरेक्टर. टुडे आई विल डिस्कस ओनली दिस मच क्वेश्चन, दिस क्वेश्चन. ओके, नाउ ऑल डन. अब हमको एक डिवीजन क्रिएट करना है, क्योंकि लैपटॉप के लिए अलग डिस्काउंट है और डेस्कटॉप के लिए अलग डिस्काउंट है. तो हमें एक डिवीजन क्रिएट करना है. कैसे, पूरा फुल कॉन्सेंट्रेशन प्लीज. आर टी, टी पर हमें डिसीजन लेना है, क्योंकि टी है हमारा टाइप ऑफ परचेस. अगर केस एल होता है तो इसका मतलब है कि यूजर का टाइप ऑफ परचेज जो है वो लैपटॉप है. यूजर हैज टेकन द ऑप्शन लैपटॉप. अब लैपटॉप में भी देयर आर सम डिफरेंट क्राइटेरिया. तो अब ये कंडीशन पर हम ये डिस्काउंट कैलकुलेट करेंगे, ये डिस्काउंट. ये वाला अभी हम भूल जाते हैं, वो डेस्कटॉप का है. तो अब देखो,
अगर अगर यूजर का एएमटी यानी अमाउंट ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो है एंड यूजर का अमाउंट लेस देन इक्वल टू 25,000 है तो कितना डिस्काउंट मिलेगा? डिस्काउंट मिलेगा उसको 0%, कोई डिस्काउंट नहीं मिल रहा है लैपटॉप में, तो डिस्काउंट हो जाएगा 0.0। नाउ माय सेकंड कंडीशन, अमाउंट ग्रेटर देन इक्वल टू 25001, सेकंड कंडीशन, एंड अमाउंट लेस देन इक्वल टू 57,000, यानी कि अगर वो i3 या i7 जनरेशन चूज करता है तो उसको डिस्काउंट मिलेगा। कितना डिस्काउंट मिलेगा? 5%। अच्छा, हम 7.5% क्यों नहीं ले रहे हैं, 5% क्यों ले रहे हैं? क्योंकि हम लोग इस टाइम पर लैपटॉप की कैटेगरी में हैं, लैपटॉप के सेक्शन में हैं, तो अभी हम डेस्कटॉप के बारे में नहीं सोचेंगे, हम डेस्कटॉप के बारे में अभी नहीं सोचेंगे, अभी हम लैपटॉप के बारे में सोच रहे हैं। तो 5%, तो डिस्काउंट इज इक्वल टू 5.0 डिवाइडेड बाय 100.0 इनटू अमाउंट। ओके, यस यस, वेरी गुड। ओके, नाउ एल्स इफ, अब हमारी थर्ड कैटेगरी है 57001 ग्रेटर देन इक्वल टू 57001 एंड एएमटी लेस देन इक्वल टू 1 lakh, आई थिंक ना 1 lakh, 1, 2, 3, 4, 5, और 1 lakh के लिए डिस्काउंट कितना दे रखा? 7.5%। ओके, तो 7.5% डिवाइडेड बाय 100.0 इनटू एएमटी, ये है आपका डिस्काउंट का फॉर्मूला। और डिस्काउंट का फॉर्मूला भी हम प्रीवियसली डिस्कस कर चुके हैं, रेंजेस भी हम डिस्कस कर चुके हैं, तो कोई प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए। मोर देन 1 lakh, तो यानी कि एल्स की कैटेगरी में हम दे देंगे उसको 10%, तो डी इज इक्वल टू 10.0 100.0 इनटू एम। क्लियर? माय डिस्काउंट इज कैलकुलेटेड फॉर व्हाट? फॉर लैपटॉप। अब ये केस हमारा कंप्लीट हो गया, तो हम ब्रेक कर लेंगे, और ब्रेक करने के बाद हम कौन सा केस डिफाइन करेंगे? और एल हमारा जो है वो कैरेक्टर है, तो इसको हम सिंगल कोट्स में रखेंगे, आपको मालूम है ये बात। और केस डी में अब हम आ जाएंगे, किसमें आ जाएंगे? केस डी में। अब केस डी में क्राइटेरिया तो यही है, बट डिस्काउंट अलग अलग है, तो नो प्रॉब्लम। माई फर्स्ट कंडीशन इज लाइक ग्रेटर देन इक्वल टू 25,000, यही हमारी फर्स्ट कंडीशन है, इसे हम यहां से कॉपी कर लेते हैं, और कॉपी करने के बाद हियर आई एम पेस्टिंग, बट डिस्काउंट हम चेंज कर लेंगे। डिस्काउंट कितना है? 5%, तो 5.0 डिवाइडेड बाय 100.0 इनटू एएमटी। ओके, अब हमारी सेकंड कंडीशन है 25001 वाली, तो इसके लिए हम ये कंडीशन कॉपी कर लेंगे, थोड़ा सा हमें एडवांटेज मिलना चाहिए ऑनलाइन क्लासेस का, तो डी इज इक्वल टू 7.5%, तो 7.5% के लिए 7.5, ज्यादा कॉपी पेस्ट नहीं कर रहे हैं ताकि स्टूडेंट की समझ में ना आए, एंड एएमटी। अब हमारी जो थर्ड कंडीशन है 57001 वाली, तो 57001 वाली कंडीशन हमारी ये है, आई एम जस्ट कॉपिंग दिस ओनली, आई विल चेंज द फिगर एंड द डिस्काउंट, होप यू ऑल अंडरस्टैंडिंग। एंड डी इज इक्वल टू हाउ मच डिस्काउंट? 10% डिस्काउंट। ओके, एंड मल्टीप्लाइड बाय एएमटी। नाउ इन द एल्स रीजन आपको 15% डिस्काउंट देना है, तो डी इज इक्वल टू 15.0 100.0 इनटू एएमटी। ऑलराइट, दिस इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू। एंड डिफॉल्ट सेक्शन में हम दे देते हैं 100%। Now, you feel free to ask the question. In conditions में और criteria में कोई problem आपको हुई हो, please हमें बताइए. I don't have any problem to re-explain. आराम से देख लीजिए. I am just waiting for your reply.
लुक एट दिस कंडीशन, जहां आप कहिए हम मूव कर लें आराम से, आपका यस और नो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लीज, कोई ऐसी कंडीशन जो आपकी समझ में ना आई हो या ये केसेस ना समझ में आए हो, एल और डी, एल का मतलब है कि वो केसेस जो लैपटॉप के लिए बने हैं और डी का मतलब जो डेस्कटॉप के लिए। आई एम ओनली वेटिंग फॉर यू, प्लीज स्क्रॉल अप मोर। सेम आउटपुट विल कम। आई एम स्क्रॉलिंग, श्लोक अग्रवाल, यस सर, एनी प्रॉब्लम सर? श्लोक अग्रवाल, यस सर, एनी प्रॉब्लम? Ask it. Sir, one minute. Sure. Raghav, आराम से देखो, अभी हम इसका ड्राई रन भी करेंगे, पहले देख लो। ये conditions हैं लैपटॉप की, लैपटॉप की अलग अलग conditions पे अलग अलग discounts हैं। एंड अनिंद, यस सर, प्लीज आस्क द क्वेश्चन इफ यू हैव। ओके सर, सर आई एम क्लियर अबाउट दिस सर। श्योर, अगर आपको स्लैब बेस्ड क्वेश्चन क्लियर है तो फिर ये क्वेश्चन आपके लिए कुछ भी नहीं है, बस थोड़ा सा एडिशनल ऐड किया है केसेस के साथ। सर कैन यू डू द ड्राई रन बाय रिकनेक्टिंग? ओके, तो नाउ अभी एक चीज बाकी है इसके अंदर, क्वेश्चन अभी कंप्लीट नहीं हुआ। डिस्काउंट तो हमने कैलकुलेट कर लिया बट नेट अमाउंट अभी कैलकुलेट नहीं हुआ। जब तक कि आपकी परचेजिंग से आपका डिस्काउंट लेस नहीं होता तब तक आपको कोई एडवांटेज नहीं मिलेगा। मान लो कंपनी आपसे कह रही है सपोज कि हम आपको डिस्काउंट देंगे, तो डिस्काउंट तब तक आपके अकाउंट से अमाउंट से डिडक्ट ना हो जाए तब तक आपको वो फैसिलिटी नहीं मिली। तो नेट अमाउंट वो होता है जिसमें आपका अमाउंट ऑफ परचेज से आपका अवेल डिस्काउंट माइनस हो जाता है। तो नेट अमाउंट इज स्टिल नॉट कैलकुलेटेड, जस्ट आई एम गोइंग टू कैलकुलेट। So I will calculate the net amount after the switch body. उसका रीजन ये है कि लैपटॉप और डेस्कटॉप जो भी हो, नेट अमाउंट अकॉर्डिंगली कैलकुलेट होगा। तो नेट अमाउंट इज इक्वल टू AMT माइनस डी, यानी अमाउंट में से डिस्काउंट माइनस हो गया। अब उसका वॉट एवर जो भी डिस्काउंट रहा हो अकॉर्डिंग टू द परचेजिंग एट अकॉर्डिंग टू द टाइप ऑफ परचेजिंग। ओके, नाउ आई वॉन्ट टू डिस्प्ले। सबसे पहले हम कस्टमर का नाम डिस्प्ले करेंगे एंड कस्टमर का नाम है NAM में। देन आफ्टर दैट कस्टमर का एड्रेस डिस्प्ले कर लेते हैं, पूरी इंफॉर्मेशन डिस्प्ले कर लेते हैं। ओके, एड्रेस, और उसके बाद वैसे प्रोग्राम में क्या क्या चीजें डिस्प्ले करने को दी गई, कंप्यूट एंड प्रिंट द नेट अमाउंट टू बी पेड बाय द कस्टमर अलोंग विद इट्स नेम एंड एड्रेस, मतलब नाम और एड्रेस के साथ सिर्फ उसका नेट अमाउंट डिस्प्ले करना, ताकि यूजर को ये पता चल जाए कि उसको एग्जैक्टली कितना पे करना है। नेट अमाउंट
और नेट अमाउंट है हमारा, किसमें है नेट अमाउंट? नेट अमाउंट, माय प्रोग्राम इज कंप्लीटेड बाय एंड लार्ज, आई एम जस्ट कंपाइलिंग, देयर विल बी लॉट ऑफ एरर। अब सारे वेरिएबल्स हमें एक एक करके यहां डिफाइन करना है, तो सबसे पहले हम लोग स्ट्रिंग में क्या क्या डिफाइन करेंगे, नेम, क्योंकि नाम स्ट्रिंग में है। इसके बाद हम लोग डिफाइन करेंगे एड्रेस, एंड आफ्टर दैट इंटीजर में डिफाइन होगा एएमटी, अमाउंट ऑफ परचेज, दिस इज अमाउंट ऑफ परचेज, और टाइप जो है वो कैरेक्टर में डिफाइन होगा। अब डिस्काउंट बचा, तो डिस्काउंट हमारा डबल में डिफाइन होगा, और नेट अमाउंट बचा वो भी हमारा डबल में डिफाइन होगा। आई थिंक ऑल द वेरिएबल्स आर प्रॉपरली डिफाइंड, एंड यू माइट नॉट हैव बीन इनिशियलाइज्ड द डी, डी को हमने इनिशियलाइज नहीं करा। ओके, तो डी को यहां पर हम लोग कर देते हैं 0.0। उसका रीजन ये है कि हो सकता है रॉन्ग च्वाइस हो जाए, अब सही। ओके, तो डी हमारा हो गया 0.0, नो प्रॉब्लम। Now I want to execute this program. Just for a second, please. Maybe के हमारी सिर्फ 45 सेकंड बचे हैं मीटिंग। अब देखो लैपटॉप रिकॉर्डिंग। Okay. Now let's continue. Actually, see, customer name Ram. Address में हमने दे दिया लखनऊ सिटी। Amount, amount हमने दिया, हमने amount of purchasing रखी 80,000. Okay. Now. टाइप, इंटर टाइप ऑफ परचेज, तो टाइप ऑफ परचेज में हम ले लेते हैं लैपटॉप। सो अकॉर्डिंग दिस इज बेसिकली 74,000 हमें पे करना है, और 80,000 में से जो रिड्यूस हुआ अमाउंट वो हमारा डिस्काउंट था, एक्चुअली वो हमारा डिस्काउंट था। तो आफ्टर डिस्काउंट अगर हम लैपटॉप परचेज करते हैं और 80,000 तक हमारा अमाउंट जा रहा है, तो उस हिसाब से हमें 74,000 पे करना। क्लियर? This is basically called, आप चाहें तो इस डिटेल के बीच में थोड़ा सेपरेशन दे दें, कैसे? One second, switch demo, और यहां पर एक छोटी सी स्पेलिंग मिस्टेक हो गई है अमाउंट की, और इस जगह पर system.out.println, और यहां पर आप टाइप कर सकते हैं बिल लाइक दैट। ओके, बस अपने हिसाब से आप थोड़ी बहुत फॉर्मेटिंग करना चाहें तो कर सकते हैं, अब थोड़ा और बेटर वे में। और एक system.out.print, एक लाइन और ब्रेक कर लीजिए, इट जस्ट अ फॉर्मेटिंग। अगर आप ये नहीं भी करते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं, जैसे कि आपके, आप कभी कभी सुनते होंगे कि प्रेजेंटेशन अच्छा होना चाहिए, तो दिस इज बेसिकली फॉर द प्रेजेंटेशन पॉइंट। सर इन एग्जाम दे विल गिव द हिंट और नॉट एज यू गिवन। ओके, लेट मी चेक विच हिंट, लेट मी चेक। नहीं नहीं, इट विल बी गिवन इन द क्वेश्चन, इट इज एज इट इज क्वेश्चन, इट इज द एज इट इज क्वेश्चन ऑफ द बोर्ड एक्चुअली 2007 आई थिंक। ओके, एज इट इज क्वेश्चन है बोर्ड का, क्लास 10 बोर्ड के क्वेश्चन आप कर रहे हैं, ये क्लास 10 बोर्ड का क्वेश्चन। ओके, नाउ आई एम जस्ट कंपाइलिंग स्विच डेमो, नेम माहिरा अनीस एंड लखनऊ, अमाउंट इज 90,000, एंड टाइप ऑफ परचेज इज लैपटॉप, दिस इज द बिल। नाउ यू कैन सी दैट माय बिल इज कमिंग इन अ लिटिल बिट प्रॉपर प्रेजेंटेशन, फाइन। सो दिस इज द नेम ऑफ कस्टमर एंड बिलोंग टू द लखनऊ सिटी, एंड दिस इज द नेट अमाउंट। Clear? Okay. Now, I just want to do a small dry run, then this question will be completed. आप चाहें तो एक बार और इसे execute कर लेते हैं, एक बार और इसे execute कर लेते हैं। तो एक बार और execute करने के लिए the program is running in the background. Or no? Address Bangalore, थोड़ा change कर देते हैं, and 50,000 on desktop. 46,250 has to pay. The customer name, city and everything is printing. No problem. Okay? अब आप चाहें, it's up to you, कि जो डिस्काउंट आपने कैलकुलेट करा है, सपोज यू वॉन्ट टू प्रिंट द डिस्काउंट ऑल्सो,
Actually, this is not the part of question, but for your clarification, I am printing. Discount and plus D. Okay, I am just recompiling. प्रोग्राम को हर तरीके से, हर प्रोस्पेक्टिव से देखना एक अच्छे स्टूडेंट की आइडेंटिटी होती है. माई प्रोग्राम इज कंपाइल्ड. मैं जब स्टूडेंट था तो प्रोग्राम बनाने के बाद उसको कई तरीके से रन करता था. नाउ इमाब लखनऊ, सपोज ये लखनऊ है, 70,000. Type of purchase, laptop. Fine. 70,000 पर 5,250 इसको डिस्काउंट दिया जा रहा है, तो 64,750 has to pay. This is actually the net amount. अब हम इसका flow of execution test करते हैं. सबसे पहले actually, अब इसको हम dry run करेंगे. तो dry run करने के लिए, dry run is the most important activity actually. तो सबसे पहले तो ये दो चीजें स्क्रीन पर आएंगी जैसे आ रही हैं. अब नाम एक्चुअली आ रहा है एनएएम में. ये नाम आ गया. अब इसके बाद एड्रेस आपका एडीडी में आएगा. तो एड्रेस हमने दे दिया एलकेओ शॉर्ट में. अब इसके बाद आता है अमाउंट. That amount I have taken 40,000. Clear? अब इसके बाद type of purchase. तो type में user ने दे दिया L. L दे दिया. अब इस L के according sir in the exam they will give the hint or not. माधव हिंट एक्चुअली इज अ पार्ट ऑफ एग्जाम. हिंट एग्जाम में दिया जाएगा अगर अगर ये क्वेश्चन ऐसे पूछा गया है. फॉर्मूला दिया गया था फॉर्मूला. हाँ, उसी फॉर्मूले के अकॉर्डिंग हमने काम किया. अब देखो, अब यहां पे टी हमारा एल है, तो एल का मतलब है कि केस एल एग्जीक्यूट होगा क्योंकि टाइप एल है और स्विच हमारा टी पर बाइंडेड है. तो स्विच टी मतलब टी की वैल्यू कितनी है एल, तो केस एल एग्जीक्यूट होगा. अब अमाउंट हमारा है 40,000. अब हमें चेक करना है कि अमाउंट के अकॉर्डिंग कौन सी कंडीशन ट्रू होगी. ये हम थोड़ा यहां पे ऐसे रख लेते हैं. क्या अमाउंट हमारा 0 से 25,000 के बीच में? नहीं, 25,000 वन से लेकर 57,000 के बीच में. यस, तो इस बीच में हमारा अमाउंट आ रहा है. से इट इज कमिंग और नॉट, आ रहा है कि नहीं आ रहा है? यस सर, यस सर. अब अगर आ रहा है तो हमारा जो फॉर्मूला बनेगा, माय फॉर्मूला विल बी डिस्काउंट का फॉर्मूला मेरा बनेगा ये 5.0 डिवाइडेड बाय 100.0 एंड मल्टीप्लाइड बाय हाउ मच? 40,000. ओके, अब आप बताइए ये दो जीरो और ये दो जीरो अगर हम कट कर दें तो 4,000 को अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं 5.0 से तो कितना हमारा आएगा? डू यू हैव एनी आइडिया अबाउट दैट? आराम से आप लोग इसे कैलकुलेट कर लें आराम से. 5.0 मल्टीप्लाइड बाय 4,000, 20,000. से
20,000. ये 20,000 क्या है? डिस्काउंट है जो इस परचेजिंग अमाउंट पे कस्टमर को मिला. अब ब्रेक कर रहे हैं, तो ब्रेक करके जब हम बाहर आएंगे, ऑफ कोर्स आई विल कम आउट फ्रॉम द लूप. तो अब ये केएसडी में नहीं जाएगा, सीधा बाहर आएगा. बाहर आने के बाद नेट अमाउंट कैलकुलेट होगा, तो माय अमाउंट विल बी 40,000 माइनस डी, डिस्काउंट इज 20,000. तो लेट मी चेक 2,000. यस, सॉरी एक्चुअली इट विल बी 2,000 नॉट 20,000. यस, माइनर कैलकुलेशन. ओके, 2,000. सो 40,000 माइनस 2,000. ओके, वन जीरो एक्चुअली इंक्लूडेड इन दैट. Actually, this calculation will be done by 5.0 multiplied by 400. Okay, we have, I think, calculated by the 4,000. That was our calculation mistake. So 5.0 multiplied by the 400, then is a 22,000. Okay, only 2,000. So 2,000 ke hisab se amount hamara kitna hai? 40,000. So 40,000 माइनस 2,000, सो 38,000 हैज टू पे बाय द कस्टमर. हाँ, वो यहां पर आ जाएगा. आई थिंक वी हैव कैलकुलेटेड ऑल द थिंग्स, नाउ वी कैन डू द फाइनल एग्जीक्यूशन. अब हम इसको एक बार रन करके देख लेते हैं कि यही सारी चीजें आ रही हैं या नहीं. स्विच डेमो. Okay, customer name we have taken Ram. Address is LKO. Amount is 40,000. Type of purchase is L. Now, absolutely correct. Hope you all understand. Can you please confirm? Yes, sir. Anyone asking the question? Ek awaaz aayi thi beech mein. Anyone asking? Amar, do you have any problem? Clear to all of you? Is it clear to all of you? Okay. Shlok? Yes, sir. Any problem? No, sir. If you have any problem, you can ask. Okay. Otherwise, I will consider it. It is clear. Okay. Now, the second and third question you have to do by yourself. Topic ka completion tab mana jata hai jab aap usse related sare questions kar rahe. Exam mein ye nahi pucha jayega what is switch case. Exam mein switch case par based questions honge. Aur questions aapko solve karna aane chahiye. Aur jo question hum log discuss kar rahe, these are the extreme level questions. आपको शीट आज ही मिल जाएगी. जस्ट आई एम सेविंग दिस शीट. आपको शीट आज मिल जाएगी और प्रीवियस क्वेश्चन की शीट्स आपको ऑलरेडी मिल चुकी हैं, प्रैक्टिस क्वेश्चन सेट. नाउ आई एम जस्ट क्लोजिंग दिस सेशन. ओके,